खाने में 3 सफ़ेद जहर जिनको आपने नहीं छोड़ा तो आपको ले जा सकते हैं मौत के मुंह तक। एसिडिटी से बचना है तो अपनी दिनचर्या व खान पान को तो सुधारना ही पड़ेगा। आपके घुटने गलत ढंग से पानी पीने की वजह से ही खराब हो रहे हैं। योग के द्वारा आपके घुटनों का दर्द ऐसे गायब होगा कि कुछ ही दिनों में आप नाचने लगेंगे। वंदे मातरम दोस्तों, मैं चंद्रशेखर एक बार फिर आपके समक्ष हाजिर हूँ योग से जुड़े इस प्रोग्राम को लेकर जिसका नाम है योगा फॉर बेटर लाइफ। योग के इस महाकुंभ में हम आपको मिलवाते हैं योग विशेषज्ञों, योग शिक्षकों एवं आयुर्वेद एक्सपर्ट से और पूछते हैं आपके मन के सवालों को और जानते हैं योग द्वारा जटिल से जटिल बीमारियों के आसान उपचार के बारे में। चलिए मिलवाते हैं हमारे आज की योग एक्सपर्ट श्री रविंद्र गुप्ता जी से, जो कि कई वर्षों से योग की सेवाएं देते आ रहे हैं। नमस्कार सर, आपका हमारे प्रोग्राम में स्वागत है। जी धन्यवाद। सर, दर्शक जानना चाहते हैं कि वात, पित्त और कफ क्या है, इसके बढ़ने से क्या क्या नुकसान है? वात, पित्त और कफ हमारे शरीर में 3 स्तंभ हैं जिनसे स्वास्थ्य का नाप होता है। अगर तो ये सम रहें तो ये स्वास्थ्य का मापदंड है, और अगर इसमें बढ़ोतरी हो जाए, चाहे वात हो, चाहे पित्त हो, चाहे कफ हो, तो फिर ये त्रिदोष कहलाता है। तो पूरे शरीर में फिर दोष आ जाते हैं, और इसमें से मुख्य जो है वो वात होता है, जो हमारे शरीर में संचालन का काम करता है। चाहे वो रक्त को कह लीजिए, रक्त को संचालित करता है, और जो भी हमारे गतियां होती हैं, गतिशीलता होती है भीतर, तो उसको गतिशील करने के लिए ये वात ही मुख्य भूमिका में होता है। हमारी दिनचर्या कैसी होनी चाहिए कि वात रोग ना बढ़े? देखिए, वात रोग जो है वो जैसे कोई बाएबादी वाली चीज़ें होती हैं, मसलन दालें हैं, शरीर के लिए ज़रूरी हैं, लेकिन इसका अगर सेवन अधिक मात्रा में हो जाए तो फिर, या इसका समय गलत चूज़ हो जाए तो फिर वात बढ़ जाता है शरीर में। और जैसे चावल हैं, ये भी वात को बढ़ाने वाला होता है। तो ऐसी चीज़ों का सेवन सम मात्रा में करना चाहिए, तो फिर वात आपका नियमित रहेगा। सर, हमारे खाने में 3 सफ़ेद चीज़ें जिन्हें स्लो पॉइजन के नाम से जाना जाता है, वो 3 सफ़ेद जहर कौन से हैं और उनका विकल्प क्या है? देखिए, जो 3 सफ़ेद चीज़ें हैं, पहले नंबर पे है चीनी, फिर है मैदा, और फिर तीसरा है सफ़ेद नमक। अब देखिए, खाने में चीनी भी रोज़मर्रा में इस्तेमाल होती है, नमक भी इस्तेमाल होता है,
और आजकल बेकरी आइटम का बड़ा ट्रेंड है, सभी खाते हैं, सब बच्चे बहुत लाइक करते हैं। तो देखिए इसका विकल्प भी है। माने आप चीनी से लेंगे तो चीनी जो गन्ने से प्रोसेस होता है, जिसको केमिकली प्रोसेस ना किया गया हो, तो वो आप देखेंगे जो शुगर होती है, वो चीनी होती है, वो थोड़ा सा डार्क कलर की होती है, जिसको शक्कर भी कहा जाता है। तो शक्कर आप खा सकते हैं उसके विकल्प के रूप में, या बूरा चीनी होती है वो खा सकते हैं उसके विकल्प के तौर पर, या खांड होती है वो खा सकते हैं, देसी खांड कहते हैं उसको। ये विकल्प हुआ चीनी का। और दूसरा है मैदा। मैदे की आइटम की बजाय आजकल हर चीज़ आटे में विकल्प आ गया। आटे का हर चीज़ बनती है। आटे के बिस्कुट बन रहे हैं, आटे की ब्रेड बन रही है, और आटे में ही कुलचे भी आ गए हैं। तो देखिए जैसी आप डिमांड करेंगे ना, वैसी सप्लाई होनी शुरू हो जाती है। आप डिमांड करें कि मेरे को मैदा रहित चीज़ें चाहिए, तो वैसा ही बाज़ार तैयार हो जाता है ना। तो ऐसे नमक हो गया, नमक रोज़मर्रा में इसका इस्तेमाल होता है। तो सफ़ेद नमक से बहुत सी परेशानियाँ आ रही शरीर में, ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है ना, हार्ट की प्रॉब्लम हो रही है। तो उसका विकल्प क्या है? सेंधा नमक, जो हल्के पिंक कलर में भी अवेलेबल है, या फिर काला नमक। ये दो तरह के नमक होते हैं, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो सफ़ेद नमक से आपको जैसे बताया, तो अब थायराइड की प्रॉब्लम बड़ी बढ़ रही है इससे, तो उसका नमक का उपयोग नहीं करना, सेंधे नमक का और काले नमक का उपयोग करना। सर कहते हैं जल ही जीवन है, जल को पीने का सही तरीका क्या है? जल को पीने के गलत तरीके की वजह से ही हमारे घुटनों में दर्द हो जाता है, और जो स्थायी दर्द के रूप में रहता है अपने शरीर में। तो इससे कैसे बचा जाए, उसका तरीका मैं आपको बताता हूँ। हमेशा जल को बैठ कर के पीना चाहिए, जितना संभव हो हमेशा बैठ कर के ही पानी पिए, तो आपका घुटनों का दर्द कभी नहीं होगा जीवन में। और अगर गलत जैसे खड़े होकर के पानी पीते हैं, तो कुछ वक्त, कुछ सालों में फिर ये समस्या जो है ना, स्थायी रूप से आपके शरीर में प्रवेश कर जाती है, और इसका कोई भी इलाज नहीं है। सर वात पित्त कफ तीनों को सम रखने के लिए कोई एक प्राणायाम बताएं। जी देखिए, प्राणायाम में सबसे महत्वपूर्ण प्राणायाम है कपालभाति, जिससे तीनों दोषों का नाश होता है, जो त्रिदोष कहे गए हैं, वात पित्त और कफ। कैसे, मैं इसको आपको करके दिखाता हूँ। कपालभाति कैसे करना चाहिए। रीढ़ गर्दन सामान्य सीधी रखें, हाथों से आप कोई भी मुद्रा बना लें। हमने यहाँ पे वात कम करना है, तो ये वाजू मुद्रा का ऐसे चयन करें। पहली उंगल को ऐसे अंगूठे के मूल में लगाते अंगूठे के साथ उसको दबाव दें, और बाकी 3 उंगलियां से सामान्य सीधी अवस्था में रखें ऐसे, और साथ में कपालभाति का अभ्यास करें। नासिका से श्वास को बाहर की ओर और पेट का स्टॉक अंदर की ओर लगाना। देखिए, इससे वात जो है, हमारे शरीर से अतिरिक्त जो वात है वो नासिका द्वारा बाहर निकाल रहे हैं। ये फोर्सफुली हम नासिका से श्वास को बाहर की ओर फेंक रहे हैं। तो अतिरिक्त जो वायु शरीर में है वो हमारी नासिकाओं द्वारा बाहर फेंकी जा रही है, तो इससे वात सम होगा। और अगर ये देखिए, पेट के ऊपर स्टॉक लग रहा है, नाभि से अंदर की ओर स्टॉक लगा रहे हैं, तो यहाँ पे जठर अग्नि होती है। तो जठर अग्नि समय के साथ कई बार मंद पड़ जाती है, जो पित्त का कारण बनती है। तो इससे हमने अग्नि को तीव्र कर लेना है।
तो इससे पित्त के रोग शांत रहते हैं, सम रहता है पित्त। और कफ जो है, कफ का कारक होता है इस फेफड़ों में श्लेष्मा जम जाना, कफ जम जाना, तो फेफड़ों का पूरा वर्कआउट हो रहा है इससे, क्योंकि यहाँ से दम लग रहा है, श्वास को हम बाहर की ओर फेंक रहे हैं, तो फेफड़ों का पूरा वर्कआउट होता है, उससे जो भी अतिरिक्त कफ बन रहा है वो बाहर निकल जाता है। ऐसे ही हमारे टॉक्सिन्स बनते हैं शरीर में। टॉक्सिन्स कैसे बनते हैं? जैसे आपको पहले बताया कि जैसे चीनी हम खा रहे हैं तो उससे टॉक्सिन्स पैदा होंगे, ऐसे ही नमक है उससे भी टॉक्सिन्स डिपॉजिट हो जाते हैं शरीर में। तो इससे वो टॉक्सिन जो है सारे हम डिटॉक्सिफाई कर रहे हैं बॉडी को। वात, पित्त और कफ जब सम हो जाए तो ये स्वस्थता की निशानी है, तो हमारा शरीर धीरे धीरे स्वस्थ होने लगता है। सर, प्राणायाम के अलावा कोई और विधि जिसके द्वारा जॉइंट पेन को ठीक किया जा सकता हो? जी देखिए, प्राणायाम के अलावा मुद्राओं का विशेष इसमें लाभ मिल सकता है आपको, एक्यूप्रेशर से लाभ मिल सकता है, आसनों के द्वारा लाभ मिल सकता है। लेकिन इसमें एक्यूप्रेशर एक ऐसी विद्या है जिसके द्वारा आप तुरंत लाभ पा सकते हैं, तुरंत। जैसे आपकी रीढ़ का दर्द, तो रीढ़ का ये वाला पॉइंट होता है, ये आपकी रीढ़ है यहाँ से यहाँ तक, तो आप इसको दबाएंगे तो आपको ये भी डायग्नोज हो जाएगा किस पॉइंट के ऊपर आपको दर्द महसूस होता है, तो वहीं पे दर्द भी ज़्यादा है। तो यहाँ पे आप अगर इस पॉइंट को स्टिमुलेट करेंगे ऐसे, तो वहाँ से टॉक्सिन जो है हटने लगते हैं और धीरे धीरे आपको स्वस्थता मिलती चली जाती है। रीढ़ का दर्द धीरे धीरे ऐसे ही चला जाता है। अब जैसे घुटनों का दर्द आजकल बहुत ज़्यादा है, तो घुटनों का, कंधों का बड़ा दर्द है, तो क्या करें? ये हमारी, आप मान लीजिए दोनों भुजाएं हैं, ये वाली और ये वाली हमारी टांगे हैं। अब देखिए यहाँ पे ये वाला जो जॉइंट है, ये वाला हो गया कंधा, ठीक, और ये हो गया हमारा एल्बो, और ये हो गया हमारा रिस्ट, और ऐसे ये टांग है तो ये हो गया हिप जॉइंट, और ये हो गया घुटना। अब घुटने का दर्द है तो ऐसे ऐसे आप करेंगे तो यहाँ पे जो टॉक्सिन जमा है वो हटने लगेंगे और घुटनों की जो पेन है वो दर्द दूर हो जाएगा। और ऐसे ही ये एडी है, ये एंकल है, एंकल जॉइंट है, ठीक है, तो ये वाले जॉइंट्स हो गए। अब अगर अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, गंभीर समस्या है, सालों साल से है, जा नहीं रही है, तो उसके लिए आप ये वाला जो हाथ का पीछे वाला हिस्सा है, इसके पॉइंट्स को ऐसे मसाज करना है। ऐसे ये वाले चैनल्स होते हैं हाथों के बीच में, ये उंगलियों के बीच बीच में, तो इसको ऐसे ऐसे, घर में कोई भी तेल पड़ा है, सरसों का तेल पड़ा है, तिल का तेल पड़ा है, तो उससे आप मसाज कर लें। ऐसे अर्थराइटिस की कितनी भी गंभीर समस्या हो उससे निजात पाया जा सकता है। हर तरह के जॉइंट का दर्द दूर होगा ऐसे ऐसे दोनों हाथों में। ये इसका बड़ा ही सरल और आसान सा उपाय है जो आप कहीं पे भी बैठे बैठे आप कर सकते हैं। जाते जाते एक बार फिर आपको याद दिला दूं, खाने में जो 3 जहर छोड़ने हैं आपको, चीनी, मैदा और नमक, और पानी जो है सिप सिप करके पीना हमेशा। इससे आपको घुटने की तकलीफ नहीं होगी और एसिडिटी में भी राहत मिलेगी। और फिर भी कोई शंका हो तो कमेंट बॉक्स में लिख करके आप पूछ सकते हैं। रविंद्र जी, हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद शेखर जी। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको भी हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो हमारे प्रोग्राम को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले प्रोग्राम्स के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज का योग विचार, इंसान का बुढ़ापा उसकी आयु का नहीं, उसके विचारों का परिणाम है। अगर विचारों में साहस, शौर्य, शक्ति एवं स्वाभिमान है तो इंसान बढ़ती उम्र में भी जवान रह सकता है। वंदे मातरम।